हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल सनाज लाइफस्टाइल। आई होप आप सब अच्छे होंगे। आज मैंने इफ्तार के लिए बनाया था चिकन चीज़ी पॉकेट। सोचा इसकी रेसिपी आपके साथ शेयर करूंगी। ये मैंने हाफ़ केजी खीमा लिया था। आप इसको छोटे छोटे पीस में भी कट करके ले सकते हो। ये ग्रीन चिली पेस्ट है, अदरक लहसुन का पेस्ट, ये अमूल का फ्रेश क्रीम है। आप फ्रेश घर का भी क्रीम ले सकते हो। दही है, 1 कप लिया है। ये चिली फ्लेक्स लिया है 1 स्पून। ये ज़ीरा पाउडर, धनिया पाउडर, सॉल्ट, गरम मसाला पाउडर और ये ब्लैक पेपर पाउडर। अब हमको ये चिकन का बोल लेना है। अब इसमें हम सारे मसाले हमारे ऐड करेंगे। ये मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट और ग्रीन चिली का जो पेस्ट है, ये दोनों हम इसमें डाल देंगे। ये देखिए। उसके बाद हम इसमें ये जो सारे मसाले हैं, पाउडर मसाले, ये भी सब डाल देंगे सॉल्ट के साथ। ये सबको हम इसमें डाल देंगे। ये देखिए, सॉल्ट मैंने थोड़ा सा ही डाला है, मतलब एज़ पर टेस्ट ही आप डालिए। बाद में अगर आपको लगेगा तो आप उसमें चेक भी कर सकते हो, क्योंकि दही भी डाल रहे हैं और प्लस बाद में हम चीज़ भी डालने वाले हैं, तो चीज़ में भी सॉल्ट रहता है, इसलिए पहले आप कम ही रखिए। बाद में लास्ट में आप टेस्ट करके और सॉल्ट चाहिए तो आप ऐड कर सकते हो। अब मैंने इसमें फ्रेश क्रीम डाला। ये मैंने अमूल का लिया था, आप घर का भी डाल सकते हो। ये 1 कप दही लिया है मैंने। अब इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे। मेरा बोल छोटा हो गया था, आप थोड़ा बड़ा ले लीजिए, पर मैंने इसमें टाइम लगा, पर धीरे धीरे इसको अच्छे से मैंने मैनेज करके मिक्स कर ही लिया। आप लोग थोड़ा बड़ा ले लीजिए कुछ। ये देखिए, हैंड्स अच्छे से वॉश करके सैनिटाइज करके करिए। मेरा हाथ अच्छे से वॉश किया हुआ है, सैनिटाइज भी किया हुआ है, तब मैं यह अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। ये देखिए, अभी मैंने लेमन जूस डाला है। मैंने इंग्रेडिएंट्स में नहीं बताया था, सॉरी। आप इसमें 1 लेमन का जूस भी ऐड करिए। 1 भी कर सकते हो, 2 भी कर सकते हो। मैंने 1 लिया था क्योंकि 1 ही लेमन में बहुत सारा जूस था। अब इसको हम 1 घंटा मैरिनेट होने रख देंगे। फिर पैन में हमको अभी बटर डालना है। ये 2 स्पून मैंने बटर डाला है। ये 2 स्पून मैंने बटर डाला। बटर जैसे ही गर्म हो जाएगा, फिर हम वो जो चिकन है जो मैरिनेट किया था 1 घंटा, वो डालेंगे। कम से कम हाफ एन आवर तो आपको रखना ही है चिकन। मैंने स्लो गैस रखा है, इसलिए बटर मेल्ट होने टाइम लग रहा है, वरना बटर जल जाएगा। हमको बटर को जलाना नहीं है, इसलिए स्लो गैस में किया। ये देखिए, अब ये चिकन का सब हमको इसमें डालना है, ये जो मैरिनेशन। अब इसको हम अच्छे से बटर में मिक्स करके कुक करेंगे। हमको बिल्कुल पानी भी ऐड नहीं करना है इसमें। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। इसमें जो चिकन है, इसमें जो मलाई है, इसमें जो दही डाला है, वो पानी छोड़ देता है। उसी पानी में हमारा ये चिकन कुक होता है। अब इसको हम ढक के 5 मिनट के लिए छोड़ देंगे। अब 5 मिनट बाद देखो, इसको अभी हम मिक्स करेंगे, क्योंकि चिकन एक दूसरे को स्टिक हो गया रहेगा, तो इसको थोड़ा सा हम चला लेंगे। फिर से इसको चलाने के बाद मिक्स करके रख दिया। ये देखिए, इसमें कैसा पानी छोड़ दिया है दही ने, चिकन ने। और अभी हमारा ये चिकन कुक भी हो चुका है। ये बहुत जल्दी होता है। मैंने खीमा लिया था तो 10 मिनट में कुक हो गया था। फिर और मैंने 10 मिनट इसको खुले में ही कुक किया था। तो ये देखिए, इसका पानी भी ड्राई हो चुका है। थोड़ा थोड़ा सा गिल्ला है, पर उतना ठीक है। अभी हम इसमें चीज़ ऐड करेंगे। ये स्लाइस चीज़ है, मैंने चीज़ ऐड किया एक एक करके इसमें। आप इसको चीज़, अब मैंने अभी डाला है कुक होते टाइम, ये स्लाइस चीज़ डाला है। ये प्रोसेस चीज़ है। आप चाहिए तो जब इसका पॉकेट्स बनाएंगे वो टाइम पे अभी आप इसमें मोज़रेला चीज़ ऐड कर सकते हो। मैं अलग से चीज़ ऐड नहीं करने वाली हूँ, इसलिए मैंने इसी में चीज़ डाल दिया। आप चाहिए तो ये चीज़ यहाँ पे स्किप करके
आप ये पॉकेट्स में डालने के टाइम चीज़ ऐड कर सकते हो। मैंने इसी में कर दिया ताकि मुझे उसमें ना करना पड़े। आप उसमें करोगे तो आप मोज़रेला चीज़ डालिए। मैं इसी में मिक्स कर रही हूँ, इसलिए मैंने इसमें ये प्रोसेस चीज़ डाला है। ये देखिए मैंने स्लाइस चीज़ डाल दिए हैं। मैंने 6 स्लाइस चीज़ डाला हाफ़ kg चिकन के लिए। अब मैं इसको अच्छे से मिक्स करूँगी ताकि ये पूरा चीज़ इसमें मेल्ट हो जाए। देखिए चीज़ कितना जल्दी से इसमें मेल्ट हो गया। अब इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद इसको मैं छोड़ दूँगी। ये देखो 2-3 मिनट और इसको हम कुक करेंगे। अब देखो ये ड्राई हो गया है, थोड़ा गीला है, पर ये जब ठंडा हो जाएगा तो ये अच्छे से सूख जाएगा पूरा। तो ये थोड़ा सा इतना अगर पानी पानी लग रहा है कोई प्रॉब्लम नहीं है, ऑलमोस्ट ये ड्राई हो ही चुका है। अब इसको हम ठंडा करेंगे। अब हम इसके पॉकेट्स बनाएंगे। ये जो समोसे का जो पट्टी आता है यही मैंने लिया है। इसको ऐसा रख के उसके ऊपर मैदा और पानी का जो स्लरी गाढ़ा पेस्ट बनाते हैं वैसा बना के इसको स्टिक कर देंगे लगा के। ये देखो दूसरी पट्टी इसके ऊपर रख दी मैंने। अब ये नीचे एक दूसरे को स्टिक हो गया है। अब इसमें हम ये डालेंगे, हमारा जो चिकन का मिक्सचर है वो डालेंगे। देखो ये स्टेज पे ऐसा मिक्सचर डालने के बाद इसके ऊपर आप मोज़रेला चीज़ डाल सकते हो, पर मैंने अंदर ही प्रोसेस चीज़ डाला था इसलिए मैंने ऊपर से एक्स्ट्रा मोज़रेला चीज़ नहीं डाल रही हूँ। ये बहुत ही अच्छा क्रीमी लगता है, आप लोग भी ज़रूर बनाइए। ये देखिए अब फिर से मैंने इसमें ये मैदे का स्लरी और लगा दिया। अब मैं वापस इसको स्टिक करूँगी। ये देखिए ऐसा ये साइड उठा के इसको स्टिक करना है। फिर से हमको वही मैदे का स्लरी लगाना है। आप चाहे इस पे लगाइए चाहे उसके ऊपर लगाइए, कैसे भी आप लगा सकते हो। तो यहाँ से टर्न किया। अपने कॉर्नर्स ना ओपन नहीं रहने चाहिए, तो आप उस हिसाब से इसको करिए। ये बहुत ही इजी है करने के लिए, बस डालो चारों साइड से इसको क्लोज़ कर दो। ये देखिए हमारा एक पॉकेट रेडी है। ऐसे हम सारे बना के ले लेंगे। देखो मैंने ये 2 बनाए, अब मैंने वो सारे भी बना लिए थे। अब इसको पैन में ऑयल हीट करके इसको हम फ्राई करेंगे। ये ऑयल आपको ऐसा दिख रहा होगा क्योंकि पहले मैंने इसमें समोसे भी जो लास्ट टाइम बनाए थे उसको फ्रीज़ करके रखे थे, वो फ्राई किए थे, तो वही ऑयल में मैंने ये फ्राई किया है। ये देखिए इसको ऐसे लाइट गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे दोनों साइड से। ये देखिए हमारे हो गए हैं ये समोसे लाइट गोल्डन ब्राउन क्रिस्प हो गए हैं। अब हम इसको निकाल के रखेंगे एक टिश्यू पेपर पे ताकि इसका ऑयल पूरा उसमें निकल जाए, और फिर हम इसको सर्व करेंगे। आप लोग भी ज़रूर बना के इसको मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसे लगी। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, मेरे चैनल सनाज़ लाइफस्टाइल को सब्सक्राइब कीजिए। अल्लाह हाफिज़, बाय।